क्या तुमने सोचा आखिर हमें हिचकी क्यों आती है? और अगर तुम भी यही सोचते हो किसी की याद करने से हमें हिचकी आती है तो ना मुन्ना ना, ऐसी बात नहीं है। तो देखो, हमारे लंग्स के नीचे और पेट के ऊपर एक डायफ्राम नाम का मसल्स होता है। जब भी हम सब सांस लेते हैं तो ये डायफ्राम ऊपर नीचे होते रहता है ताकि लंग्स को जगह मिल सके अपने अंदर हवा भरने के लिए। पर कभी कभी हम जल्दी जल्दी खाना खाते हैं या फिर इतना खा लेते हैं कि हमारे पेट में जगह ही नहीं बचती, तो हमारा पेट फूल जाता है। अब इसके फूलने की वजह से डायफ्राम को जगह नहीं मिल पाती ऊपर नीचे होने की, तो डायफ्राम भी अजीब तरीके से काम करने लग जाती है, जिसकी वजह से लंग्स भी अच्छे से काम नहीं कर पाता है। और इसकी वजह से हमारे गले में मौजूद एक ग्लोटिस मसल जो सांस लेते समय खुलती और बंद होती है, साथ में यह भी अच्छे से काम नहीं कर पाती और इन सब की वजह से हमें हिचकी आती है।